स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। आज हम बात करेंगे आज मिक्सर ग्राइंडर के बारे में, मसाला वगैरह करने के लिए। तो हमारे पास 4 ब्रांड का मिक्सर ग्राइंडर है। बात करें तो ओरिएंट है, फिलिप्स है, ऊषा है और बजाज है। ये 4 कंपनी का हमारे पास है मिक्सर ग्राइंडर। चारों 500 वाट का मिक्सर ग्राइंडर है। चारों में आपका तीन जार दिया हुआ है। सबसे बड़ा, मीडियम, छोटा वाला जार दिया हुआ है। सब में सेम है। सब में यदि वारंटी की बात करें तो इसमें आपका 2 साल कंप्लीट है। इसमें भी 2 साल कंप्लीट है। इसमें भी 2 साल कंप्लीट है प्लस 5 साल मोटर का वारंटी है। इसमें भी वही है, 2 साल कंप्लीट है, मोटर का 5 साल का वारंटी है। इसमें आपका 2 साल कंप्लीट वारंटी रहेगा आपका। इसमें भी